अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। लॉस एंजलिस की आग ने महंगे महलात को भी राख का ढेर बना दिया है। अमेरिका की रियासत कैलिफोर्निया, उसका एक शहर लॉस एंजलिस, उसकी जंगलात में लगने वाली आग ने तबाही की सूरत हाल पैदा कर दी है। ये आग बेकाबू हो चुकी है और इसकी शिद्दत से न सिर्फ जंगलात बल्कि करीबी रिहायशी इलाकों को भी बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा है। हॉलीवुड हिल जैसे महंगे और मशहूर इलाके भी इस आग की लपेट में आ गए हैं और बुलंद बाला पहाड़ों पर मौजूद कीमती महलात और खूबसूरत घरों ने भी इस आग के सामने हार मान ली है। कई शानदार बिल्डिंग्स राख का ढेर बन चुकी हैं, जबकि दीगर पर आग की शिद्दत ने कई बुरे असर दिखाए हैं। नाजरीन, रिपोर्ट के मुताबिक इस आग ने तकरीबन 10,000 से ज़्यादा घरों और मकामात और इसके साथ बिल्डिंग के ढांचों को भी जलाकर राख का ढेर बना दिया है और इसमें ख़ास तौर पर महंगा जो लग्जरी मिशन है वो भी इसमें शामिल है, जिसकी कीमत 35 मिलियन डॉलर बताई गई है, जो पाकिस्तानी करेंसी में तकरीबन 9 अरब 70 करोड़ रुपए बनती है। और सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में इस शानदार घर को दिखाया गया है जो हाल ही में फरोख्त करने के लिए पेश किया गया था, मगर आग ने इसे अपनी लपेट में ले लिया है। इमदादी टीमों के मुताबिक 1,80,000 अफराद को फौरी तौर पर इलाके से निकालने के आर्डर भी जारी कर दिए हैं। फायर फिल्टर की बात की जाए तो बड़ी तादाद में आग पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। तकरीबन 750 फायर फिल्टर दिन रात काम कर रहे हैं ताकि मजीद डैमेज से बचाया जा सके, लेकिन तेज़ हवाओं की वजह से आग मजीद इलाके में फैल रही है और इंश्योरेंस इंडस्ट्रीज के माहिरीन का कहना है कि ये अमरीकी तारीख की महंगी तरीन जो जितनी भी आग वगैरह लगी हैं, इन आगों में सबसे महंगी तरीन साबित हो सकती है, जिसके नुकसानात का तगमिया 8 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा हो सकता है। लॉस एंजलिस जैसे शहर जैसे महंगे तरीन महलात और इसमें बहुत महंगी तरीन बिल्डिंग मौजूद हैं, इस तबाही से बुरी तरह मुतासर हुए हैं और इससे कबल 2018 में शुमाली कैलिफोर्निया के इलाके में लगने वाली आग ने 12.5 बिलियन डॉलर का डैमेज किया था, मतलब नुकसान किया था। मगर एक्सपर्ट का ख्याल यह है कि लॉस एंजलिस में जनवरी 2025 की ये आग माली नुकसान में सबसे ज़्यादा महंगी साबित होगी। इस आग से न सिर्फ इमारतों बल्कि स्कूल, कारोबारी मराकज़ और अवामी पार्कों जैसे मशहूर मकामात भी इसकी लपेट में आ गए हैं और एक्सपर्ट के मुताबिक हालात पर काबू पाने में मज़ीद वक्त लग सकता है और नुकसान का सही अंदाज़ा मुकम्मल तौर पर काबू पाने के बाद ही लगाया जा सकता है। मेरी अल्लाह से दुआ है कि वहाँ पर कोई मुसलमान, पाकिस्तानी और जो भी ऐसे अफराद रहें, अल्लाह ताला उन सबको अपनी हिफाजत में रखे। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया। मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।